केदारनाथ की यात्रा में आने वाले सारे यात्रियों से मेरा अनुरोध है कि अगर आपको सच में भगवान को प्रसन्न करना है, अगर आपको तीर्थ करना है, तो अपने दो टांगों पर चल के आए, वरना अपने घर में बैठे। यहाँ पे जानवरों की जान लेने के लिए आप इनके साथ जो अत्याचार है वो कृपया करके ना करें, शर्म खाएं और कृपया अपने घर में बैठें। अगर आप अपनी दो टांगों पे नहीं चल सकते हैं तो आप लुढ़कते पुढ़कते धीरे धीरे जैसे भी अपने पैरों पे अगर भगवान के सामने जाएंगे तभी आपको आपका तीर्थ का फल मिलेगा, वरना आपको उल्टे और भुगतना पड़ेगा ऐसे जानवरों के साथ अत्याचार करने का नतीजा।